दर्शकों नमस्कार। आपका फिर से स्वागत है। आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं 16 साल के अनुभवी नाड़ी एक्सपर्ट डॉक्टर ल्यूनी भार्गव जी, जिनसे आज हम बढ़ती सर्दी में सर्दी जुकाम एलर्जी जैसी गंभीर विषयों पर चर्चा करेंगे। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार जी। डॉक्टर साहब, बताइए कि जैसे जैसे सर्दी बढ़ रही है या फिर बढ़ने लगती है तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको खांसी जुकाम दमा और सांस जैसी प्रॉब्लम होने लगती है, और वो लोग इस सर्दी के बढ़ते मौसम में सबसे ज्यादा तकलीफें सहते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? जैसे जैसे मौसम बदलता है, टेम्परेचर का अप एंड डाउन होता है, उसमें होता क्या है कि जो डाइजेस्टिव फायर होती है वो कहीं ना कहीं कमजोर हो जाती है। जो शरीर जो हमारा आहार होता है उसको पचाने में असफल होने लगती है, और बॉडी का जो टॉक्सिन रूटीन में बनता है उसको बर्न करने में फेल हो जाती है। ऐसी जब स्थिति शरीर में पैदा होने लगती है तो वही टॉक्सिन जो है शरीर में जमा होकर, जो हमारे चाइनस बॉडी को उसमें जमा होकर इस तरह की तकलीफें, खांसी जुकाम एलर्जी दमा जैसी समस्याएं बढ़ाती चली जाती है। डॉक्टर साहब, कुछ 2-3 टिप्स ऐसी लोगों के लिए दीजिए जो उनके लिए हितकर हो। खांसी जुकाम बुखार इस मौसम में अक्सर एक समस्या के रूप में नजर आती है। इसमें इस समस्या से बचने के लिए 11 पत्ते तुलसी के लें, 3 ग्राम अदरक लें, 1 ग्राम काली मिर्च लें, इसको कूट लें, कूट कर 4 कप पानी में उबालें। उबालने के बाद जब 1 कप बच जाए शेष, उसको सुबह शाम दोपहर 3 भाग में बनाकर पिए, इससे भी बहुत लाभ मिलेगा। उपाय नंबर 2 कि जिन लोगों को ऐसा लगता है कि हमेशा उनकी नाक कहते हैं जाम सी पड़ी हुई है, सांस लेने में तकलीफ आ रही है, वो लोग अजवाइन को भून लें। अजवाइन को भून कर एक छोटी सी पोटली बना लें, उसको जो है सूंघें 1 से 2 बार दिन में, उससे भी उनको बहुत राहत मिलती है। ऐसे लोगों को एक और प्रॉब्लम होती है कि उनका गला अक्सर बहुत खराब रहता है, उनका गला बैठने लगता है। ऐसे में वो ये भी कर सकते हैं कि 1 कप गुनगुना दूध लेकर उसमें हल्दी डालकर पकाकर उसको सेवन करें, उससे भी उनका गला का प्रॉब्लम ठीक होगी। डॉक्टर साहब, आप बहुत सारे फॉर्मुलेशन तैयार करते हैं, तो ऐसा कोई फॉर्मूला आपके पास है जो ऐसे लोगों के लिए हितकर साबित हो? हाँ, ऐसे बहुत सारे आयुर्वेद के कॉम्बिनेशंस होते हैं। आयुर्वेद के जो जड़ी बूटियों का कॉम्बिनेशंस होता है जो बहुत ज्यादा लाभ करता है। इस परिप्रेक्ष्य में हमने काफी लोगों की मदद के लिए ऐसा सोचा कि ऐसा फॉर्मुलेशन होना चाहिए जो लोगों को स्वाद भी दे और फायदा भी दे, लेने में भी तकलीफ ना हो। रूटीन की उनकी जो हैबिट चाय लेने की है कि उन्हें चाय के स्थान पर उनको दवा का भी एहसास ना हो, उसके लिए सुकून हर्बल चाय एक ऐसी चाय है जो चाय के रूप में इस्तेमाल करेंगे लेकिन लाभ आपको दवा के रूप में करेगी। तो ये एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है जिसको आप इन छोटी छोटी समस्याओं से अगर आप परेशान हैं तो इसका अगर सेवन सुबह शाम करके आप देखेंगे कि आपको विद इन वीक आपको इन सारी समस्याओं से अपने आप को मुक्त कर पाएंगे। डॉक्टर साहब, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको हर मौसम में जो है सर्दी जुकाम खांसी दमा जैसी प्रॉब्लम रहती है, तो वो आपसे कहाँ मिल सकते हैं? देखिए, एक तो मैं थोड़ा सा इस पे प्रकाश डालना चाहता हूँ कि जो जिन लोगों को लंबे समय से हर मौसम में उनको तकलीफें रहती हैं, उनका कहीं ना कहीं उनका ये प्रॉब्लम जो क्रॉनिक हो जाती है। क्रॉनिक होने के कारण उनका जो है नब्ज के आधार पर अगर उनका इलाज किया जाए तो उनको ये आसानी से बताया जा सकता है कि वो एक तरह की क्या रिस्पिरेटरी एलर्जी है या कफ का डिपोजिशन है। अगर उसके अनुरूप जैसी जो फाइंडिंग होती है उसके अनुरूप अगर इलाज किया जाता है तो सारी चीजें आसानी से ठीक हो जाती हैं। ऐसे में कोई मिलना चाहता है तो हमारा भार्गव आयुर्वेदा के 2 ट्रीटमेंट हीलिंग सेंटर है। मेन हीलिंग सेंटर जो है आपके फरकपुर जगाधरी वर्कशॉप में बिंद्रा गार्डन के नजदीक है, और जहां पर सुबह 10 बजे से लेकर 2 बजे तक रोगियों का इलाज किया जाता है। जो रोगी शाम को मिलना चाहते हैं उनके लिए शहर में एक शाखा केंद्र है जहां पर 4 बजे से लेके 7:30 बजे तक इलाज किया जाता है। कोई भी रोगी मिलना चाहता है आसानी से मिल सकता है, अपनी अपॉइंटमेंट भी बुक करा सकता है। डॉक्टर साहब, आपसे अगर कोई जो मतलब रोगी होता है वो अगर फोन पे अपॉइंटमेंट बुक करना चाहे तो कोई नंबर आप शेयर करना चाहेंगे? जी, हमारे संस्थान के 2 नंबर हैं जिसपे रोगी अपना किसी भी समय
कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकता है अपनी कन्वीनियंस के अनुसार। वो नंबर है 9311223322। दूसरा नंबर है 8813830830। और कोई ऐसा भी है, कुछ ऐसे आजकल टेक्नोलॉजी का जमाना हो गया है, हर कोई कहीं ना कहीं फेसबुक और जो है ये क्या बोलते हैं डिजिटल सिस्टम से कनेक्टिविटी है। तो ऐसे लोग अगर अपनी अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं, अपने आप को किसी भी समय हमारे वैदिक डायग्नोसिस टूल, डॉक्टर भार्गवा वैदिक डायग्नोसिस टूल के द्वारा अपनी समस्या लिखें और हमें सबमिट कर दें। वो फिर इसके बाद हमें मिलेंगे, उनको भी आसानी होगी और उनकी अपॉइंटमेंट भी बुक हो जाएगी और उनका इलाज भी आसानी से हो जाएगा। डॉक्टर साहब, आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी जो है दर्शकों को दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद आपका।